हेलो फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम ब्लूटूथ हैंड फ्री के बारे में बात करेंगे। फ्रेंड्स, एक हमारे पास एक यूबॉन का ये ब्लूटूथ हैंड फ्री है। फ्रेंड्स, इसको हम खोलते हैं। फ्रेंड्स, इसमें प्रॉब्लम आ रही है कि इसका एक तरफ का स्पीकर काम नहीं कर रहा है, जिसकी वजह से इसका एक तरफ साउंड आता है, एक तरफ नहीं आ रहा है। तो इसको हमने देखिए ओपन कर लिया है और इस तरह से ही बहुत ही आसानी से ये खुल जाता है। आपको भी इसी तरह से खोल लेना है यदि कोई प्रॉब्लम आती है इस तरह के हैंड फ्री में। फ्रेंड्स, इससे पहले भी वीडियो में मैंने एक यूबॉन की हैंड फ्री का बनाया था। फ्रेंड्स, सॉल्यूशन बताया था। अगर उस ऑन नहीं हो रहा तो डेड कंडीशन में था। और इस ब्लूटूथ हैंड फ्री में फ्रेंड्स स्पीकर का इशू है। एक तरफ का स्पीकर इसका काम नहीं कर रहा है और जैसा कि जिस तरफ का ये वायर लगा हुआ है स्पीकर में, इसी में प्रॉब्लम है। फ्रेंड्स, ये ब्रेक हो चुका है बीच से वायर। फ्रेंड्स, जो ब्लूटूथ हैंड फ्री होती है, इसको हम यूज़ करते हैं बराबर तो ये इसके वायर खिंच जाते हैं या किसी कारणवश कट जाते हैं। तो फ्रेंड्स, अक्सर ये ख़राब हो जाती है। तो इन छोटे-छोटे इश्यूज़ में हम इसको फेंक देते हैं। देखिए, आज हम इसको कट करके इसके वायर को जोड़ेंगे। आप देखिए इसको हम कैसे इसको दोबारा से जोड़कर इसको ठीक करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, हमारे साथ हमारे यूट्यूब चैनल पर बने रहिए। फ्रेंड्स, हम आपको इस वीडियो के माध्यम से फ्रेंड्स हैंड फ्री को रिपेयर करना सिखाएंगे। फ्रेंड्स, एक भी स्टेप मिस मत करिए। देखिए कैसे इसको हमने वायर को कट करके छील लिया है। अब इस छीलने के बाद फ्रेंड्स इसको हम सोल्डिंग आयरन से सोल्ड करेंगे। फ्रेंड्स, वायर खिंच जाता है, इसको हम किसी तरह अच्छी तरह से फिक्स करेंगे हाउसिंग में कि ये वायर दोबारा ना खिंचे। तो अगर ये वायर बार बार खिंचता है तो इसमें प्रॉब्लम आ जाती है। और ठीक है फ्रेंड्स, हम इसको किसी तरह से फिक्स करेंगे। पहले हम इसके वायर में लगे इंसुलेशन को हटा के सोल्डिंग आयरन से इस पे रांगा लगाएंगे। पेस्ट लगा के जो है इसको पहले हम इसकी टिप को सही कर लेते हैं ताकि ये अपनी जगह पे अच्छी तरह से सोल्ड हो सके। इसमें इस तरह से दो वायर निकलते हैं फ्रेंड्स, पॉजिटिव नेगेटिव होते हैं स्पीकर के टर्मिनल। फ्रेंड्स, इसको हम किसी भी तरह से लगा सकते हैं अपने पॉइंट में। इसमें पॉजिटिव नेगेटिव से कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। फ्रेंड्स, आप इसको जैसे भी लगा सकते हैं। बस आपको क्या करना है, केयरफुल तरीके से इस इसमें जो है रांगे की टिप लगा लेनी है। इस वायर में बहुत ही हल्का वायर होता है। फ्रेंड, पेस्ट लगा के देखिए मैंने दोनों वायरों को अलग अलग कर लिया है। दोनों वायर को अलग करके इसमें रांगे को जो है हम लगा लेते हैं। देखिए फ्रेंड, ध्यान से देखिएगा। सोल्डिंग आयरन से इसके आगे पॉइंट पे एक टिप बना लेंगे। देखते रहिए फ्रेंड्स। इस तरह से सोल्डिंग आयरन को हल्का सा इसके टिप पे रगड़ेंगे और अपने आप जो है रांगा इसके पॉइंटों पे लग जाएगा। ठीक है फ्रेंड, बहुत ही हल्का वायर होता है, इसलिए इसको सोल्ड करना थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, बट कठिन नहीं है फ्रेंड्स। यदि आप कोशिश करेंगे तो हो जाएगा, आसानी से लग जाएगा। देखिए मैंने इस पर लगा लिया रांगा। अगर रांगा इसके आगे लग गया तो ये अपनी जगह पे सोल्ड हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड, ये इसके टर्मिनल हैं। आर प्लस आर माइनस करके दो टर्मिनल दिए हुए हैं। बी प्लस बी माइनस वो बैटरी के टर्मिनल है, उस पर नहीं देखना। आर प्लस आर माइनस ये हमारे रिसीवर के हैं। तो फ्रेंड, इस पे हम जो है सोल्ड करेंगे। प्लस जैसे मैंने बताया आपको कि स्पीकर में पॉजिटिव नेगेटिव से कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। फ्रेंड्स, आप इस वायर को जैसे भी जोड़ सकते हैं। ठीक है, ये देखिए आर प्लस आर माइनस बना हुआ है, तो इसको हम कहीं भी लगा सकते हैं, माइनस प्लस। बस आर प्लस आर माइनस पे बी प्लस बी माइनस भी पॉइंट दे रखे हैं, वो बैटरी के होते हैं, उनको नहीं टच करना है। फ्रेंड, हमें आर प्लस आर माइनस पे ही इसको सोल्ड करना होगा। ठीक है फ्रेंड, हल्का सा पेस्ट को लगा लेते हैं। पेस्ट को लगाने के बाद फ्रेंड्स इस तरह से इसके वायर को ट्विज़र से पकड़कर सोल्ड कर देना होता है। फ्रेंड्स, हो सके तो आप माइक्रो सोल्डिंग आयरन आती है उसका यूज करें। और मैं जो अभी सोल्डिंग आयरन यूज कर रहा हूँ ये थोड़ी सी माइक्रो नहीं है, बट मैं इसी से सोल्ड कर दूंगा। यदि आपको आसानी से
सोल्ड करना है और अच्छे तरीके से, तो फ्रेंड्स इससे माइक्रो भी सोल्डिंग आयरन आती है, उससे आप सोल्ड करिएगा। ठीक है, इसको ट्वीज़र से पकड़ के अपनी जगह पे सही से सोल्ड कर देते हैं, कहीं कोई शॉर्टिंग ना हो, इसलिए ध्यान से देखिएगा फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड, इसके पॉइंटों को पकड़ के बहुत ही केयरफुल तरीके से सोल्ड कर देते हैं। फ्रेंड्स, हम अपने यूट्यूब चैनल पे आपको छोटे बड़े हर तरह का सॉल्यूशन इलेक्ट्रॉनिक्स से रिलेटेड दिखाते रहते हैं फ्रेंड्स, जिससे कि आप किसी भी चीज़ को आसानी से बना सकें, चाहे वो छोटी चीज़ें हों या बड़ी चीज़ें हों। ठीक है फ्रेंड, ये देखिए, ये जो है हमने इस वायर को सोल्ड कर लिया फ्रेंड। तो हमारे जो नए टेक्नीशियन भाई हैं, ये उनके लिए है फ्रेंड्स वीडियो, कि वो किसी भी ब्लूटूथ हैंड फ्री को कैसे ठीक करेंगे। यदि उसमें कोई वायर निकल जाता है तो उसको इस तरह से सोल्ड कर लेना है। इससे पहले वीडियो में मैंने एक बनाया था जिसमें कि मैंने उसमें बैटरी के वायर हटे हुए थे। अब इस वीडियो में मैं दिखा रहा हूँ कि इसमें स्पीकर के वायर, इस तरह से फ्रेंड्स हर छोटे बड़े सॉल्यूशन हम आपको दिखाते रहेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए मैंने इसके जो वायर हैं उसको फिक्स करने के लिए इसमें फेविक्विक लगा दिया है। फेविक्विक लगाकर हल्का सा फेविक्विक, ज़्यादा नहीं, ज़्यादा लगाएंगे तो सर्किट में चला जाएगा फ्रेंड्स। देख सकते हैं, थोड़ा ज़्यादा नहीं लगाना, बहुत ही हल्का सा फेविक्विक लगाना है, जिससे ये वायर आपका दोबारा से ना खींचे। यदि आपके पास सिलिकॉन ग्लू हो तो सिलिकॉन ग्लू भी आप इसकी जगह यूज़ कर सकते हैं। मैंने जैसा कि फेविक्विक लगाया है ये आपको दिखाने के लिए फ्रेंड्स, आप इसकी जगह और भी बेटर करना चाहते हैं तो आप सिलिकॉन ग्लू लगा सकते हैं। ठीक है फ्रेंड, देखिए इस तरह से इसके ईयरबड्स को भी लगा देते हैं फ्रेंड्स। इस तरह से हमारा ये ब्लूटूथ हैंड फ्री बनकर रेडी हो गया फ्रेंड, जिसके वायर निकल गए थे फ्रेंड्स। यदि हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो फ्रेंड्स, हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें फ्रेंड्स। देखिए इसको हम ऑन करके दिखाते हैं आपको। देखिए जैसा कि ये ऑन हो गया है, मैंने इसके स्पीकर को चेक कर लिया है फ्रेंड्स, ये काम कर रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, इसी तरह से यदि आपके भी हैंड फ्री में इस तरह का प्रॉब्लम आता है फ्रेंड्स, तो आपको ठीक कर लेना है एक सोल्डिंग आयरन की मदद से। इस तरह से छोटे छोटे इश्यूज़ की वजह से हम अपने रिजेक्ट कर देते हैं ब्लूटूथ हैंड फ्री को। और फ्रेंड्स, अगर आपको कोई भी सॉल्यूशन नहीं समझ में आता है तो आप कमेंट कर सकते हैं, हम उस पर दोबारा वीडियो बनाएंगे फ्रेंड्स। धन्यवाद फ्रेंड्स।